हजारों लव स्टोरी सुन चुकी हूँ, हजार कहानियाँ बुन चुकी हूँ, प्यार के 100 नाम जानती हूँ, तब भी सबसे अच्छी मैं आप दोनों की लव स्टोरी को मानती हूँ। मन मुटाव, दुख, नाराजगी, समझौता, आप दोनों ने सब सहा है, लेकिन फिर भी आप दोनों ने एक दूसरे को हमेशा परफेक्ट बताया है। मम्मी आपकी हर बात में आपका साथ देती है, कभी कभी आपको समझाती भी है, जब आप मम्मी को हंसाने के लिए बच्चों की तरह सताते हो। जो है उसी में खुश रहना मम्मी आप सिखाती हैं, हमारी हर छोटी बड़ी ख्वाहिश पूरी करते हो आप। सपने देखना पापा आप सिखाते हो, कभी कभार आप गुस्से में ज्यादा बोल जाते हो, लेकिन अगले ही पर गुस्सा भूल जाते हो। मम्मा को पापा से ज्यादा कोई अच्छा नहीं लगता, और पापा के लिए मम्मी से ज्यादा कोई खूबसूरत नहीं। मैंने आज तक कभी आप दोनों को लड़ते नहीं देखा, आप दोनों को कभी किसी की नज़र ना लगे, क्योंकि आजकल ऐसा प्यार कहीं नहीं दिखता। आज के दिन के लिए हर तोहफा छोटा सा लगता है, लेकिन हाँ, आप दोनों की लव स्टोरी को कागज़ पे उतारने में बड़ा मज़ा आ रहा है। बस यही ख्वाहिश है, आप दोनों का साथ यूं ही बना रहे, साथ यूं ही बना रहे। हैप्पी एनिवर्सरी। जन्म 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 साथ चलना यूं, कसम तुम्हें कसम माँ के मिलना यही, एक जान है भले दो बदन हो जुदा, मेरी होके हमेशा ही रहना, कभी ना कहना अलविदा, मेरी सुबह हो तुम्ही और तुम्ही शाम हो, तुम दर्द हो तुम यार। ये तो सच है कि भगवान है मगर फिर भी अनजान है, ये तो सच है कि भगवान है मगर फिर भी अनजान है, धरती पे रूप माँ बाप का उस विधाता की पहचान है, ये तो सच है कि भगवान है।